गुड मॉर्निंग दोस्तों, जय श्री महाकाल। तो दोस्तों अभी तक तो हम लोग वीरपुरा जाम में फंसा हुआ है। करीब 12 बज गया है तो भूख भी लग गया। तब तक भाई जाम हल्का हल्का क्लियर हो गया तो हम लोग यहाँ से निकल गए। यहाँ से भाई आधा घंटा गाड़ी चलाने के बाद वीरपुरा पार करके धूपगुड़ी पार करके हम लोग पहुँचे मैनागुरी होटल पे, जहाँ हम लोग परमानेंट खाते हैं। तो भाई वहीं रुके हैं। रुक के हका सर हम दोनों भाई घपा दोनों खा लिए खाना वाना खा के यहाँ से भाई निकलने के लिए कोशिश कर रहे थे, क्योंकि हम लोग को घर जाना है। और आंटी भी साथ में खा रहा है खाना, और आंटी का लड़की दे रहा था खाना। तो खाना वाना खाते खाते यहाँ का आंटी का पास आ गया भाई सब्जी का गाड़ी।